अस्सलामुअलैकुम वीवर्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। वीवर्स, आज मैं बहुत ही अच्छी और ज़बरदस्त वीडियो लेकर हाज़िर हुई हूँ जो कि कंडीशनर पर है। सेहतमंद बाल हर औरत की ख्वाहिश होती हैं। इनके हसूल के लिए वो तरह तरह के जतन करती नज़र आती हैं। कुछ ख़वातीन घर पर तरह तरह के घरेलू टोटके आजमाने लगती हैं तो कुछ बाज़ार से नित नई मसनूआत ख़रीद कर बालों पर लगाती हैं। बाल चिकने भी, खुश्क भी और नॉर्मल हेयर टाइप भी। खुश्क बाल कसरत से धोने के बाद खुरदरे और बेजान से दिखाई देते हैं, इसलिए इनकी निगाहदाश्त ऐसे कंडीशनर से करनी चाहिए जो उम्दा क्वालिटी के हों। इसीलिए मैं आपको रिकमेंड कर रही हूँ एक उम्दा और अच्छी क्वालिटी का हेयर कंडीशनर जिसका नाम है सनसिल्क। सनसिल्क हेयर कंडीशनर बहुत ही बेस्ट है। इसे मैं ख़ुद अपने बालों पर अप्लाई करती हूँ, इसलिए आप लोगों को रिकमेंड कर रही हूँ। सनसिल्क हेयर कंडीशनर बहुत ही बेस्ट है। जब आप लोगों ने शैम्पू करना है उसके बाद आपने बालों को टॉवल की मदद से अच्छी तरह उनका पानी निचोड़ लेना है। पानी अच्छी तरह निचोड़ लेना है। उसके बाद आपने इसे जड़ों में नहीं लगने देना, इसे हाथों पर लगाकर आपने पूरे बालों में इसे अप्लाई कर लेना है। तकरीबन आपने 3 से 5 मिनट के लिए इसे बालों पर छोड़ना है। उसके बाद इसे आपने वॉश कर देना है। उसी वक्त आपके बाल इतने सिल्की और चमकदार हो जाएंगे, नरमो मुलायम, कि आप सोच भी नहीं सकते। ये कंडीशनर बहुत ही बेस्ट है। आप ख़ुद अप्लाई करेंगे आपको अंदाज़ा हो जाएगा। अगर मेरी वीडियो पसंद आए मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। जो सनसिल्क का हेयर कंडीशनर है ये बहुत बेस्ट है। मैंने और भी हेयर कंडीशनर्स देखे थे कि कौन सा बेस्ट है, अप्लाई कर करके देखे थे, लेकिन मुझे जो पसंद आया वो सनसिल्क का हेयर कंडीशनर है। वैसे तो लोग कहते हैं कि जो शैम्पू यूज़ करें वही कंडीशनर यूज़ करें, लेकिन मैं ऐसा नहीं करती। मैं चेंज शैम्पू यूज़ करती हूँ और चेंज कंडीशनर, जो मुझे पसंद आए वही यूज़ करती हूँ। मैं अभी आपको अप्लाई करके दिखाती हूँ। ये देखें, ये बहुत ज़्यादा सिल्की नरमो मुलायम आपको नज़र आएगा। देखने में बहुत ज़्यादा नरमो मुलायम है और उसी वक्त बाल इतने प्यारे नरमो मुलायम हो जाते हैं कि ऐसे लगता है कि जैसे बड़े ही खूबसूरत बाल हों। वो देखें, बहुत ज़्यादा सिल्की है। ठीक है, जड़ों में से नहीं लगने देना। ठीक है, उसके बाद बाल वॉश कर लेने हैं। ये हफ्ते में तकरीबन आपने दो दफ़ा इस्तेमाल करना है। ठीक है, रोज़ाना इसे इस्तेमाल नहीं करना। डेली के इस्तेमाल से भी बाल ख़राब हो जाते हैं। सही है ना। इसे यूज़ करें। और लोग जब बाल स्ट्रेट करते हैं तो बाल रूखे रूखे और फूले फूले से होते हैं। बाल स्ट्रेट करने से पहले भी आपने शैम्पू करने के बाद कंडीशनर करना है। उसके बाद आपने बाल स्ट्रेट करने हैं। तो आप ख़ुद देखेंगे कि जब आपने बाल स्ट्रेट करने उसके बाद ऐसे बाल होंगे, सिल्की और बहुत ही चमकदार शाइनी से बाल होंगे। आफ्टर बिफोर रिजल्ट्स आपको नज़र आ रहे हैं। अगर मेरी वीडियो पसंद आए मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और किसी भी तरह की वीडियो देखना चाहें तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मैं उसी तरह की वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हो जाऊंगी। अपना ख्याल रखें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, बाय बाय।